हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं विंटर चाय, जो कि बहुत बेहतरीन होती है फ्लू और कफ़ में। आजकल सीज़न है विंटर का, तो हमने सोचा क्यों ना हम ये चाय बनाएं। और इससे बहुत ही फ़ायदा होता है जब गला ख़राब हो या फ्लू हो। ये बच्चे बड़े कोई भी यूज़ कर सकता है और इसका टेस्ट बहुत ही मज़ेदार होता है। चलें तो हम चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। तो ये रहे हमारे इंग्रेडिएंट्स। हाफ़ टेबल स्पून सौंफ, हाफ़ टेबल स्पून सूखा धनिया, 3 इलायची और गुड़। यहाँ मैंने ले लिया है 2 कप दूध, जिसमें मैंने गुड़ ऐड किया है। आप चाहें तो शहद भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ़ टेबल स्पून सौंफ और हाफ़ टेबल स्पून सूखा धनिया। फिर हम इसमें डाल लेंगे इलायची और उसके बाद पत्ती, वो भी बहुत मामूली सी हाफ़ टेबल स्पून। उसके बाद हम अच्छी तरह इस चाय को पकाएंगे जैसे ये 1 कप रह जाए। यहाँ मैंने 1 कप चाय बनानी थी, तो मैंने इसमें 2 कप दूध के लिए, जैसे ये पक के अच्छी तरह पके और 1 कप रह जाए। ये चाय बड़ी ही बेहतरीन होती है, बच्चे बूढ़े हर एज के लिए। तो चलें, यहाँ हमारी चाय हो गई है रेडी। तो अब हम इसे कर लेते हैं सर्व। बड़ी ही मज़ेदार सी चाय नज़र आ रही है बनके। तो चलें अब पीते हैं अपनी चाय। बहुत बहुत शुक्रिया मेरी वीडियो देखने के लिए, और ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। डू सब्सक्राइब माई चैनल। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।